आवाज नहीं जा रहा होगा। देख सकते अब ये मशीन चला, ये पे ज़्यादा फोकस करे था जूम करके। अब ये दोनों टायर का नट खुल गया गाइस। अब फिर से इसको काला टायर से गोरा किया जाए। बहुत वेट है गाइस भाई। पानी भी डालूंगा। देख सकते ये भी काला से गोरा हो गया। अब वो डेस्क निकाल के उसमें फिटिंग किया जाए। वो डेस्क बता दो। चलिए अब इसको साइड में फेंका जाए। क्या कुछ बोलना चाहते हैं क्या? इधर डाल देना। चलो ये अलग हो गया गाइस। अब ये वाला अलग किया जाए। ज़्यादा दिन पर खुल लगा। नया बोल्ट वाला यही है ना? तो नहाट अब ये दोनों टायर अलग हो गया। अब ये दोनों टायर ये दोनों डिस्क में फिट किया जाएगा। दिख सकता है। चल भाई साहब सच में डबल वेट है। खाली बहुत भारी।
सच में वेट बहुत भारी। ये नया गाड़ी में ही टहरा हुआ ना। इधर आ जा। अब ये फिटिंग हो रहा है, ये 2 आदमी का इसमें ज़रूरत पड़ता है, इसलिए ये भी आप दोनों मिलकर फिटिंग कर दिया इसको। अब इसमें नट लगाया जाए। फास्ट में ये साइड लगा दो, इस साइड पहले बातें पलटी कर देता चला। नया नोट लगा दे। उठाओ नया नोट है, नया बोल रहे, नया नोट ना जो नया अभी नो आ रहा मिसिंग से करेला पड़ी। अब देख सकते हैं, फिर इसको हल्का मिसिंग से टाइट करना पड़ेगा फिर, ताकि ये ऊपर आए। अभी वो हो गया, अब इसको फिटिंग किया जाए। ये वाला जहाँ पे कुछ ना बोले वहाँ फास्ट कर दे भाई, जहाँ पे बोले वहाँ सुलड़ यही ना करो भाई। चला अब वो हो गया फिट। अब वो वाला टायर फिटिंग हो गया, अब ये वाला टायर फिटिंग होगा, फिर हवा डाला जाए टाइट करके। चला इधर इस साइड डाला फास्ट में। खुले पर टाइट रहे रहला, खुले पर टाइट हो रहला। ये दोनों में नट फिट किया जाएगा, वहाँ नट रखा हुआ, ये टायर है। ये इंजन स्टार्ट। एक नंबर पे टाइट कर दिया। हाँ एक
ये टाइट करने वाला हूँ। हालांकि आवाज़ नहीं जाता होगा क्योंकि वहाँ पे जनरेटर चल रहा है, इंजन चालू है अभी। सब नट फ्री है ना। रंजीत भाई बोला तो पानी डाल के, पानी डाला पहले, पानी डालने से कहा ये देख सकते हैं आज अभी इसको टाइट करने में मशीन जो है कम से कम 20 किलो का मशीन होगा ये। अभी ये वाला है ना तोरा, उसका मोटा वाल निकाल के फेंक दिया और डायरेक्ट ये हवा डाल वाला डायरेक्ट में सेट करके छोड़ दिया। देखो हमारे पास हम डायरेक्ट सेट करके छोड़ दिया। हाँ, एक मोटका वाल निकाल दिया, फिर बातें खत्म हो जाएगा, डायरेक्ट ये वाला फिट हो जाए, खाली हवा रुक जाना चाहिए। बार बार झंझट न रहिएगा तो बाल दबाएगा हमने अंदर से। चलो देख ली, फिट करके देखिए। एक बाल लगावे तो हमारे अंदर से फिट होइए या ना होइए, बाल लगा के चेक किया जाएगा। अब इसको लगा के छोड़ दिया डायरेक्टली। ये पुराना वाला टायर है, ये नया वाला टायर है, वो पुराना वाला टायर है। और ये गाड़ी है। ये भी दोनों टायर खोल दिया। कैमरा बोले तो इनको पकड़ा देते हैं यहाँ से बैठ के।
60। यहाँ पे बैठ के वहाँ रिकॉर्डिंग कर रहा था। तोरे इतना डर काहे लग रहा भाई? चलिएगा, अभी हवा देख के मिलते हैं। हवा देख के, अभी जनरेटर चल रहा है इसलिए आवाज नहीं जा रहा होगा। तू हमारे काहे देखो, तो अपना काम करो भाई। पहले ये